देखो, दादी के पास एक एक हरा तोता था और दादाजी के पास गुलाबी तोता था। दादी का तोता हर रोज सोने के अंडे देता था, लेकिन दादाजी की तोता सोने का अंडे नहीं देता, तो दादी दादाजी का मजाक उड़ाती है। फिर दादाजी ट्रैक्टर में तीखी हरी मिर्च भरकर लाते हैं और उनमें अंडे देने वाली दवा को मिलाकर तोते को खिला देते हैं। फिर भी तोता सोने के अंडे नहीं देती। एक दिन दादी तोता के लिए खाना लाने जाती है, तभी दादाजी तोता के शरीर पर हरा पेंट लगाकर तोता की अदला बदली करते हैं। ये देखकर दादी गुस्से में तोता को पानी में जहर मिलाकर पिला देती है। फिर तोता अंडे देना बंद कर देती है और मर जाता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।